हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है मेरे चैनल पीवीसी में। तो मैं आज आप लोगों को दिखाऊंगा, ये है मेरा पीसी, मतलब डेस्कटॉप असेंबल किया हुआ मैंने खुद घर में ही किया था। और इस डेस्कटॉप में देखो, मैंने ये जो MSI वाला ग्राफिक्स कार्ड है ना, इसके लिए मैंने एक राइजर मंगाया और राइजर को फिटिंग किया। और ये राइजर फिटिंग किया मैंने, ये देखो PCIe X1 जो स्लॉट है ना, वो वाला X1 स्लॉट है ना, ये मैं दिखाने की कोशिश करूँगा। ये वाला X1, ये जो लाल केबल वाला जाके इधर लगा है, ये X1 वाला स्लॉट है। PCI X1 इधर लगा हुआ है, उसके ज़रिए ये राइजर मैंने इधर फिटिंग कर दिया। राइजर फिटिंग करके मैंने इसको इधर लगा दिया। तो मैं आज आप लोगों को एक और चीज़ लगा के दिखाऊंगा। इसका मदरबोर्ड में NVMe SSD का कोई ऑप्शन नहीं है, लेकिन NVMe SSD इधर लगा सकते हैं और उसका स्पीड का भी फायदा ले सकते हो आप। तो मैं इसके लिए मैंने NVMe SSD और एक इसका एडेप्टर को ऑर्डर करके लेके आया। तो मैं आप दिखाऊंगा आप लोगों को उसको फिटिंग करके। तो ये देखो, ये है वो सारे चीज। ये मैंने NVMe मंगाया है, 100 NVMe SSD 128 GB वाला NVMe। और ये रीड और राइट स्पीड, ये 1800 रीड स्पीड है और 1600 राइट स्पीड है शायद, ऐसा कुछ इधर पकड़ में लिखा हुआ है। ये देखो 1800 MBS रीड स्पीड और राइट स्पीड है 800 MBPS। तो ये SSD से SATA SSD से बहुत ज़्यादा स्पीड में काम करता है। और इसके लिए आपको ये ऐसा एक एडेप्टर लेना पड़ेगा। तो मैं इसको फिटिंग करके दिखाता हूँ। ये इसको ऐसे एडेप्टर में ये ऐसे इसमें लगा के ये फिटिंग हो गया। और अब इधर पे एक स्क्रू लगाना पड़ेगा। और इधर स्क्रू इसे मारना पड़ेगा। तो ये देखो, मैंने इसमें ये एडेप्टर में NVMe को लगा दिया, ये स्क्रू मार के। और ये एक थर्मोकोल जैसा एक दिया हुआ है, इसको आप इधर ऐसे लगा सकते हो और लगा नहीं भी सकते हो। तो इसका मैं इसको बाद में लगाऊंगा। तो अब मैं मेरे कंप्यूटर में लेके चलता हूँ। ये है मेरा PC। और इसका देखो, ये जो PC का ये जो स्लॉट है ना, ये PCI एक्सप्रेस X3 वाला सॉकेट है, जो 16 पिन वाला आता है, जिसमें ग्राफिक कार्ड लगाता है। इसमें ग्राफिक कार्ड लगा सकते हो आप। वो नीचे लिखा भी हुआ है कितना, PCIe 3.0 वो वाला जो स्लॉट है, ग्राफिक्स कार्ड लगाते हैं, उधर मैं इसको अब लगाऊंगा। ये
ये जो मैंने NVMe और एडेप्टर जो ये लेके आया, ये मैं इधर लगाऊंगा। तो अब देखो, मैं इधर लगाऊंगा इसको। देखो, तो देखो मैंने इसको इधर लगा दिया। और अब मैं मेरा सिस्टम को ऑन करके देखूंगा। तो फ्रेंड, मैंने ये पीसी को ऑन कर दूंगा अब। और मैंने जो मेरा मॉनिटर था उसको भी चेंज कर दिया। मैंने ये मॉनिटर लगा लिया क्योंकि वो मॉनिटर थोड़ा छोटा था, उसको मैंने बदल कर ये मॉनिटर लगा लिया। मैंने ये वाला NVIDIA G7 Elite का मॉनिटर ये लगा दिया। तो मैंने इसमें विंडोज़ 11 को एकदम फ्रेश विंडोज़ 11 को इंस्टॉल किया फ्रेंड्स, मैं इस NVMe SSD में। तो आप देख सकते हो ये बूटेबल हो रहा है। बूटेबल होने में कितना टाइम ले रहा है आप देखोगे। मैं ये देखो, NVMe से बूटेबल हो गया। लगभग 30 सेकेंड लगता है टाइम। 30 सेकेंड में बूट हो जाता है। तो इसमें मैंने एकदम फ्रेश विंडोज़ 11 को बूट किया। और आप जानते ही हो, ऐसा NVMe SSD लगाने से फ्रेश विंडोज़ को रन करना पड़ेगा। और मैं इसको ऐसा एक पेन ड्राइव जो ऐसा एक पेन ड्राइव से मैं इसको बूट कर रहा हूँ, क्योंकि मेरे मदर मोड में डायरेक्ट NVMe से बूट नहीं होता है। तो मैं क्लोबर का यूज़ कर रहा हूँ। मैं इसमें NVMe SSD को इंस्टॉल करके, क्लोबर को इंस्टॉल करके, और विंडोज़ 11 को मैंने कैसे इसमें इंस्टॉल किया उसका वीडियो का एक मैं डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दे दूँगा। और साइटेक विजन वाला एक चैनल है ना, उसके ज़रिए से मैंने इसको बूट किया है। तो उसका एक मैं डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दे दूँगा, आप लोग देखिएगा। ये बहुत अच्छा परफॉर्मेंस भी करता है। तो ये देखो, ये दिखाने की कोशिश कर रहा हूँगा। ये देखो, मैंने NVMe लगाया, वो NVMe। तो NVMe, ये देखो NVMe। और इसमें मैंने देखो, ये ग्राफिक्स कार्ड के लिए मैंने एक राइजर भी लगाया है। वो PCI X1 स्लॉट में से एक USB केबल से एक राइजर से एक ग्राफिक्स कार्ड भी लगाया है। तो यही था फ्रेंड्स आज का वीडियो। तो आशा करता हूँ आप लोगों को समझ में आया। ऐसे भी आप PC में लगा सकते हो NVMe, ऐसा PC में भी NVMe लगा सकते हो एडेप्टर के जरिए से, और इसको रन कर सकते हो आपके पुराने PC में भी। मेरा तो ये AMD का PC है, AMD A67480 वाला प्रोसेसर। मैं इसका प्रोसेसर को भी अपग्रेड करूँगा।
AMD A10 7800 वाला प्रोसेसर इसमें लगा के अपग्रेड करूँगा इस PC को। उसका भी वीडियो आने वाला है, मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। तो धन्यवाद दोस्तों। तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करिएगा। धन्यवाद।